गाड़ी में आज साउंड चेक करने के लिए आए हैं। ये देखेंगे कि किस चीज़ की आवाज़ है गाड़ी में, उसको फाइंड आउट करेंगे। नॉर्मल जब गाड़ी चलती है तो इसमें किसी तरह की कोई नॉइज़ नहीं आती, लेकिन जब टूटा हुआ रास्ता आता है, ये गड्ढे वगैरह आते हैं, तो आवाज़ आती है इसमें। उसी को चेक करेंगे आज। यहाँ से आवाज़ आनी शुरू हो जाएगी। ये देखो, ये देखो, ये वाली आवाज़। इसको ट्रैक्टर को जाने देंगे, इसके बाद यहाँ रोक के आवाज़ दिखाते हैं आपको। ये देखिए, जब स्टीयरिंग को लेफ्ट राइट टर्न कर रहे हैं उस टाइम पे आवाज़ आ रही है। देखो, लेफ्ट साइड से आवाज़ है ये, मुझे लग रहा है। हाँ, ये देखिए, इस टाइप की अगर आपकी गाड़ी में आवाज़ आती है तो ये सोकर में से आवाज़ लग रही है मुझे, क्योंकि खड़ी खड़ी गाड़ी में अगर आती है या तो जो आर्म होते हैं उनकी होगी। चलो इसको देखते हैं। ये देखो, ऐसी आवाज़ नहीं आएगी, ऐसे गाड़ी को रोकेंगे तब आवाज़ आ रही है, चलते टाइम आ रही है। ये देखो, जैसे कुछ लूज है ऐसी कुछ आवाज़ है। ये देखो,